दोस्तों, आप लोगों को कैसे पता चलेगा कि फ्रिज में कितनी गैस बची है या फिर खत्म होनी है वाली है या फिर बिल्कुल खत्म हो गया है। आपको देखेंगे ये जो मोटी लाइन आ रही है फ्रीजर के अंदर से, यहाँ पे जैसे ही आप छूगे तो यहाँ पे ये चिल्ड दिखाएगा। इसका मतलब कि क्या है कि गैस आपकी पूरी है। उसके बाद आप देखेंगे ये जो जाली होता है, तो सबके फ्रिज में ये जाल होता है, किसी किसी में क्या होता है, ये जो जाल होता है ये इनबिल्ड होता है बॉडी के अंदर। तो आपको सबसे ऊपर छू के देखेंगे तो ज़्यादा गर्म होता है, बीच में देखेंगे थोड़ा कम होगा और सबसे नीचे जाएंगे तो बहुत कम ही होगा। तो इसका मतलब ये कि आपका जो गैस है वो है इसके अंदर। और अगर ये जाल बिल्कुल भी ठंडा पड़ा हो और कंप्रेसर आपका वाइब्रेट हो रहा है और गर्म हो रखा है, तो समझ जाइए कि आपका जो गैस है पूरी तरह से खत्म हो गया है। और बिल्कुल थोड़ा गर्म हो रखा है तो समझ जाइए कि गैस जो है वो थोड़ा है, वो धीरे धीरे करके वो भी खत्म हो जाएगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना प्लीज़ यार।